काफ़ी दिन हो गए और मैंने वीडियो नहीं बनाई, तो मैंने सोचा आज वीडियो बना लेती हूँ। इतना सुंदर दृश्य हो रहा है तो वीडियो भी बनती है। तो आज गई हुई थी मैं खेतों में, तो खेतों में कुछ इस प्रकार से दृश्य दिखाई दे रहा था। नीचे नदी थी, ऊपर हमारा डॉगी था, ये ऊपर हमारा सुंदर सा गाँव दिखने को मिल सकता है। तो ये मैंने मेहंदी लगा रखी थी, तो उसकी क्लिप है। और ये सोमवार का जो व्रत था ना, उस दिन हम घूमने गए हुए थे, तो उसकी क्लिप थी। क्योंकि इतना सुंदर नज़ारे लग रहे थे तो मैंने सोचा ये क्लिप भी डाल देती हूँ। आप लोग तो लाइक करते नहीं हो, इसीलिए अगर आप लोग नए हो और मेरी वीडियो को देख रहे हो तो कृपया लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।